दोस्तों आज की वीडियो में आप देखेंगे क्विक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू ऑफ ओप्पो रियलमी वन डिवाइस का। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप सभी का स्वागत है राहुल टेक में। दोस्तों आज की वीडियो में आप देखेंगे क्विक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू ऑफ रियलमी वन डिवाइस का और साथ में एक छोटा सा गिव अवे आप सभी के लिए। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग के साथ। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग के साथ। अगर आप सामने की तरफ देखेंगे इधर लिखा है रियलमी वन, साइड में देखेंगे इधर लिखा है रियलमी और इस तरफ भी लिखा है रियलमी। तो दोस्तों चलिए नीचे की तरफ देखते हैं। नीचे कुछ इसके कंटेंट दिए गए हैं कि फ़ोन में क्या मिलता है और कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन दी गई है। पीछे की तरफ देखते हैं, यहाँ पे लिखा है वोल्टी 4GB 64GB और कुछ अलग प्राइस एंड ये सब इसकी स्पेसिफिकेशन दी गई है। तो चलिए दोस्तों करते हैं बॉक्स को अनबॉक्स और देखते हैं इसके बॉक्स कंटेंट क्या है। दोस्तों ये फ़ोन आपको 3 कलर में मिलता है और 3 वेरिएंट में मिलता है। 3GB 32GB, 4GB 64GB, 6GB 128GB। तो दोस्तों ये है 464। इसका प्राइस है 10,990 रुपये अमेजोन पे। तो ये सोलर रेड कलर में है दोस्तों। जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं हमारे बॉक्स कंटेंट क्या है। जैसे ही हम बॉक्स को ओपन करते हैं सामने एक बॉक्स रखा है छोटा सा, इस पर लिखा है रियलमी। तो रियलमी लिखा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसे खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है। किधर से खुलेगा ये? खुल जा। हाँ दोस्तों सॉरी साइड से खुलेगा दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आपको देखने में मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल और अंदर जो कुछ क्विक स्टार्ट गाइड जो कोई पढ़ता नहीं है, मुझे पता है ये ऐसी फेंक देते हैं सब, तो उसको दिखाने का भी कोई फायदा नहीं है। इस पर लिखा है रियलमी जो काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। तो ये कुछ क्विक स्टार्ट गाइड है, वारंटी कार्ड होगा और इसको रखते हैं साइड में। दोस्तों हमें मिला एक सिलिकॉन कवर जो काफ़ी अच्छी बात है, आजकल कंपनियां सब इंक्लूड कर रही हैं बॉक्स के अंदर। उसके बाद हमें देखने को मिलता है हमारा फ़ोन। इसको हम बाहर निकाल लेते हैं, फ़ोन को हम आपको बाद में दिखाएंगे। इसको रखते हैं अभी साइड में। और फ़ोन के अंदर देखते हैं क्या है। हमें सबसे पहले मिलता है एक चार्जर एडेप्टर, काफ़ी अच्छा एडेप्टर है। यहाँ पे दी गई है ओप्पो की ब्रांडिंग और आप देख सकते हैं ये मैंने उल्टा पकड़ा हुआ है, इसको सीधा कर देते हैं। तो दोस्तों जो आप देख रहे हैं इसका जो वोट है ये 5 वोट टू 2 एम्पियर है। उसके बाद हमें मिलती है एक यूएसबी केबल। टाइप सी नहीं है दोस्तों, ये USB टू माइक्रो USB। वाइट कलर में है, काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। देखिए आप, ये है इसकी, ये टाइप सी नहीं है दोस्तों, नॉर्मल के है। तो दोस्तों उसके अलावा हमें फ़ोन में कुछ नहीं मिलता बॉक्स के अंदर, बॉक्स बिल्कुल खाली है। इसको रख देते हैं, हम साइड कर देते हैं और हम अपने फ़ोन की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों फ़ोन की कुछ स्पेसिफिकेशन बता दूं आपको। दोस्तों इसका प्राइस है 10,990 रुपये। 464 में ये आया है, मैंने लिया है। कलर इसका सोलर रेड है। कैमरे की बात करते हैं, कैमरा इसका 13 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा है और जो फ्रंट कैमरा है वो है 8 मेगापिक्सल का और रेड कलर में है। ये काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, रेड कलर में बहुत ही अलग लग रहा है। 6 इंच की डिस्प्ले है, 108p फुल HD। दोस्तों इसमें एंड्रॉयड वर्जन 8 चल रहा है, 8.1 ओरियो, तो काफ़ी अच्छी बात है। दोस्तों इसमें प्रोसेसर की बात करते हैं। प्रोसेसर है 2 GHz का मीडियाटेक हीलियो प्रोसेसर P60, तो जो काफ़ी अच्छी बात है। बस दोस्तों थोड़ी सी बैटरी कम है, अगर 4000 mAh की बैटरी होती जो बहुत ही मज़ा आ जाता। तो बॉक्स हमने अपना फ़ोन को ऑन कर लिया है। इसमें बैटरी है 3410 mAh की बैटरी है दोस्तों। तो दोस्तों जल्दी से फ़ोन को सेटअप करते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें कौन सा एंड्रॉयड वर्जन रन कर रहा है वैसे, और इसको सेटअप करके आपको जल्दी से दिखा देते हैं फ़ोन को। तो दोस्तों फ़ोन हमारा ऑन हो गया है काफ़ी देर बाद, क्योंकि फर्स्ट बूट में थोड़ा टाइम लगता है। इसमें कुछ प्री इंस्टॉल ऐप मिलेंगे, जैसे कि आपको अमेजोन मिलेगा, फेसबुक मिलेगा, कुछ इस तरह की ऐप्स मिलेंगी आपको, और इसकी कुछ इंटरनल ऐप्स, म्यूजिक और ये सब तो आपको मिलेगा ही। तो दोस्तों बैक साइड से फ़ोन बेहतरीन लगता है मुझे, तो काफ़ी इसका सोलर रेड जो कलर है जो काफ़ी अच्छा लगता है। इस स्टिकर को हम जल्दी से हटा देते हैं और देखते हैं इसका अच्छे सा लुक। दोस्तों नीचे की तरफ ओप्पो की ब्रांडिंग दी गई है और ऊपर लिखा है रियलमी, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों। कैमरा इसमें एक है बट इसमें बुके इफेक्ट भी आता है,
तो जल्दी से चेक करते हैं इसका एंड्रॉयड वर्जन कौन सा है। तो दोस्तों हम हमने सेटिंग खोल ली है और ये है एंड्रॉयड वर्जन पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों ये देखिए आप ओरियो पे ये रन कर रहा है, एंड्रॉयड ओरियो पे, एंड्रॉयड 8 पे। तो लेटेस्ट, एकदम लेटेस्ट है दोस्तों ये। तो इसको बैक करते हैं। दोस्तों कैमरा भी काफ़ी अच्छा है इस डिवाइस का, इसमें बुके इफेक्ट भी है और बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं, ब्यूटी मोड ये सब। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं गिव अवे की, कैसे आप इस फोन को जीत सकते हैं। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है और नीचे एक अच्छा सा कमेंट कर देना है। उसके बाद मैं कुछ दिन बाद इसका रिजल्ट रैंडम कमेंट पिकर से निकाल दूंगा और आप में से कोई भी एक इसका विनर हो सकता है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब तो जरूर करना है। थैंक यू वेरी मच, लव यू ऑल, जय हिंद, जय भारत।